कचरा वॉशिंग मशीन ले आया क्या? बोल जा बब्बा की। ओ मम्मी आए, अम्मे। हाँ, ये क्या ले आया? माँ, तेरे हाथ में छाले पड़ जाते थे ना, इसलिए मैं वॉशिंग मशीन ले आया। बेटा। एक सेकेंड, बैकग्राउंड म्यूजिक। तुम ता ना तुम ता ना तुम ता ना तुम ता ना। अरे इतना खर्चा क्यों किया? मैं हाथ ही धो लेती। खर्चा नहीं किया, चुरा के लाया था। मेरा बेटा, मेरा गोलू। मम्मी पनीर बना लो, पनीर। हाँ, चल। वो सुना है तूने वॉशिंग मशीन ले ली है? हाँ, पड़ोसी जल ली है क्या? अरे नहीं, फिर भी एक बार दिखा दे। चल ले, तू अपनी बीवी लेके आया था, दिखाई थी मेरे को। चल निकल यहाँ से। ईगो मेंटेन है। ओए बहन, जा पानी लेके आ। हाँ, तेरे बाप की नौकर लग रही हूँ मैं। ओए, चुपचाप पानी लिया। तुझे पता नहीं है तेरे भाई वॉशिंग मशीन लेके आए? हाँ मेरे बेटा, और कुछ लेगा? नथिंग मॉम, नथिंग। अच्छा ठीक है। इज्जत। मम्मी, मम्मी दोस्त आया, 2 कपड़े लाया, धो दो, क्वार्टर पिला देगा। क्या? वाटर पिला देगा, वाटर। अच्छा चल ठीक है।